स्वागत है गाइस आपका एक और नई वीडियो में। देख सकते हैं आप टॉसिंग करने के लिए आए 2 सेक्टर इस आगे नॉलैंड एक्सटी। देखते हैं इनमें क्या होगा। स्टार्ट हो चुके हैं गाइस। टॉसिंग स्टार्ट हो चुकी है गाइस। भैया भाई मैंने बजरंग पे हो गया गाइस। देख सकते हैं जगह बंद भी हो गया। सुपर प्लस बंद हो गया गाइस। दोबारा फिर होगा। ओए बैंक का तरीके से हो चुका है गाइस। देख सकते हैं आप बंद हो गया गाइस। बंद हो गया। आगे नहीं जा सकते इससे। बे भैया ने को हटा। देखते हैं यहाँ क्या होगा इसमें। टॉर्चर डेड हो चुका है। देखते हैं देखते हैं आगे करना है। आगे ज्यादा मजे लगता है। दोनों जाने कहाँ खड़े हुए हैं। दूसरी जगह बांधा है रोड पर। ये पक्का है रोड, ये नहीं देख सकते। थंबनेल तो तभी लिखने बस तो थंबनेल भी लेना है वैसे ही। बजरंग की रेस देख सकते हैं। देख सकते हैं देख सकते हैं गाइस। यहाँ यहाँ काफी आ चुका है नॉलेज। देख सकते हैं गाइस। नहीं हुआ गाइस। दोबारा फिर को बंद हो गया था नॉन एंड एक्टी। सुपर में है। देख सकते हैं गाइस अभी बिल्कुल रुक गए गाइस। आगे गाइस आगे नॉलेज। बजरा की क्या है गाइस। इसका नाम ही काफी बजरा है। बजरा की नाम ही काफी गाइस। नाम ही काफी है गाइस। देख सकते हैं। धुआं इसको कर दिया है काफी नाम से। बिल्कुल बंद ही बता गाइस। ये बिल्कुल बंद था। बजरंग नाम ही काफी गाइस। बजरंग की दे चुके हैं दोनों फिर हो चुका है। देख सकते हैं गाइस आप। दिल्ली ले गए गाड़ी कहाँ रख चुके हैं। तीसरे में गाइस आगे नालंद आ गया। बिल्कुल गाइस इधर से उधर नहीं हो रहा है अभी। नाम तो अच्छा है बजरंग। ऐसा इसका काम है। उसने बढ़िया लगाई तब भी नहीं गाइस। इसमें कुछ भी नहीं हुआ ना। अब इसकी बजरंग की रेस से लगा दो।
दिया, वहां तक ले गए। पब्लिक देख सकते हैं आप, इतनी है। तो शुक्र है गाइस, बिल्कुल स्लो में है अभी तो। बस